सहारा रेगिस्तान में पाए जाने वाले जानवर कम पानी में भी जीवित रह सकते हैं, जो इस बंजर रेगिस्तान को और भी खतरनाक बना देती है। तो चलिए जानते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इंडिया से हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नंबर 5, ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग। इस पक्षी को दुनिया की सबसे बड़ी पक्षी माना जाता है। यह पक्षी कम खाना पानी के भी जीवित रह सकते हैं। ये पक्षी अपने जोरदार लात से किसी को भी घायल कर सकती है। नंबर 4, डिजर्ट मॉनिटर। इसकी लंबाई 1 मीटर के आसपास होती है। ये डिजर्ट 45 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से दौड़ती है और ये जीव भोजन की तलाश में कई किलोमीटर दूरी तय कर सकती है। नंबर 3, फ्लैग फॉक्स। सहारा डिजर्ट में पाई जाने वाली ये फॉक्स दुनिया की सबसे छोटी फॉक्स है। तो इस फॉक्स की लंबाई 2 से 3 फीट होती है। नंबर 2, एडेक्स एंटीलोप। सहारा रेगिस्तान में पाए जाने वाले ये हिरण विलुप्त होने के कगार पर है। इनकी संख्या 500 से भी कम हो चुकी है। नंबर 1, कैमल। सहारा रेगिस्तान में पाए जाने वाले कैमल से 11 फीट तक बढ़ सकते हैं। ये एक बार खाना खाने के बाद 32 किलोमीटर चल सकता है, इसीलिए इसे रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है।